रात को कौन आ गया? साला सही से डांस भी करने नहीं देता। मैं तुमको यहाँ डराने नहीं आई हूँ, मैं तुमसे सिर्फ एक सवाल पूछने आई हूँ। सवाल पूछने आई? हाँ, उसके बाद मैं चली जाऊंगी। पक्का? सवाल पूछने के बाद चली जाएगी? हाँ, चली जाऊंगी। ठीक है, पूछो। किस कलर की चड्डी पहने हो? बता दो ना। ठीक है, अभी बताते हैं। आज चड्डी नहीं पहने हो ना? नहीं। लेकिन तुमको कैसे पता चला? सब पता चल रहा है।